खांसी का कारण खांसी खुद कोई रोग नहीं है बल्कि ये दूसरे रोग का लक्षण है। सर्दी, न्यूमोनिया, तपेदिक दमा, ब्रोंकाइटिस आदि रोगों में हुआ करती है। वायु नली में जलन, अधिक बलगम बनने से, जो बदहजमी, कब्ज, अफारा, ठंडी हवा लगना आदि के कारण होती है। धुआं धूल आदि में रहने और काम करने से स्नायुओं में गड़बड़ी होने से भी खांसी होती है। ये हमेशा गले और फेफड़े के विकारों से उत्पन्न होती है। सर्दी लग जाने पर जुकाम हो जाता है और जुकाम के साथ या जुकाम ठीक होने पर खांसी हो जाती है। कफ को बाहर निकालने के प्रयत्न को ही खांसी कहते हैं। खांसी के कारण, कॉजेज ऑफ कॉफ, खांसी की बीमारी होने के कारण, वायरल संक्रमण के कारण, सर्दी या फ्लू के कारण, प्रदूषण और धूल मिट्टी से युक्त वातावरण के कारण, अधिक धूम्रपान करने के कारण, टीबी, ट्यूबरकुलोसिस या दमा रोग होने के कारण, सूखी खांसी के कारण, नाक और गले में किसी बाहरी पदार्थ के कारण एलर्जी होने से सूखी खांसी हो सकती है। प्रदूषण युक्त वातावरण में धूल या मिट्टी के कारण सूखी खांसी हो सकती है। टीबी या दमा जैसी बीमारियां होने पर सूखी खांसी हो सकती है। फेफड़ों का कैंसर होने पर सूखी खांसी हो सकती है। खांसी के लक्षण, सिम्टम्स ऑफ कॉफ। यदि खांसी किसी संक्रमण के कारण होती है तो उसके लक्षण ये हैं: नाक से पानी आना, बुखार, साइनस में दर्द होना, शरीर में दर्द और ठंड लगना, बलगम निकलना, खांसते खांसते उल्टी की इच्छा होना। असंक्रामक खांसी के लक्षण, ऐसी खांसी धूल, मिट्टी या गले में कुछ फंस जाने के कारण होती है और ये थोड़े समय के लिए होती है। गीली खांसी के लक्षण, सांस लेने में घरघराहट की आवाज आना, खांसते खांसते कफ का निकलना, सीने में जकड़ाहट और दर्द महसूस होना, सांस लेने में कठिनाई का अनुभव। कुक्कुर खांसी के लक्षण, इसे काली खांसी और वोपिंग कॉफ भी कहते हैं। यह एक जीवाणु का संक्रमण होता है जो कि शुरुआत में नाक और गले को प्रभावित करता है। ये रोग 2 वर्ष से कम आयु के बच्चों की श्वसन प्रणाली को प्रभावित करता है। ये संक्रमित व्यक्ति के खांसने या छींकने से फैलता है। खांसी के घरेलू नुस्खे निम्न हैं। मौसमी के रस में रस का आधा भाग गर्म पानी, जीरा, सौंठ मिलाकर पीने से खांसी में आराम मिलता है। पके हुए सेब का रस 1 गिलास निकालकर मिश्री मिलाकर प्रातः पीते रहने से पुरानी खांसी ठीक हो जाती है। पिसा हुआ आंवला 1 चम्मच, 1 चम्मच शहद में मिलाकर 2 बार नित्य चाटें। 8 भाग अनार के छिलके का चूर्ण, 1 भाग सेंधा नमक मिलाकर पानी डालकर गोलियां बना लें। 1-1 गोली 3 बार चूसने से खांसी ठीक हो जाती है। 60 ग्राम सरसों के तेल में लहसुन की 1 गांठ को साफ करके उसमें डालकर रख लें। इस तेल की सीने व गले पर मालिश करें। खांसी में दमा खांसी होने पर 1 चम्मच मेथी 1 गिलास पानी में उबालें। आधा पानी रहने पर छानकर गर्म गर्म ही पिएं। 20 ग्राम गेहूं, 9 ग्राम सेंधा नमक, पात्र भर पानी में औटाकर 1/3 पानी रहने पर छानकर पीने से 7 दिन में खांसी मिट जाती है। खांसी, कुकर खांसी, जुकाम आदि में मक्की का भुट्टा जलाकर उसकी राख पीस लें। इसमें स्वादानुसार सेंधा नमक मिला लें। नित्य 4 बार 1/4 चम्मच गर्म पानी से फनकी लें। लाभ होगा। लहसुन मुनक्का के साथ दिन में 3 बार खाएं। दूध में 5 पीपल डालकर गर्म करें। शक्कर डालकर नित्य सुबह शाम पिएं। इससे जुकाम, खांसी, दमा आदि रोग में लाभ होगा।